हे गाइस, वेलकम बैक माय योर यूट्यूब चैनल। तो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि i5 6th जनरेशन को बिल्ड कैसे करते हैं। इसका प्रोसेसर, रैम और जो मदरबोर्ड है, सप्लाई वगैरह, ये हमने सब कुछ अलग अलग परचेज किया है। तो गाइस, हमने इसको वन बाय वन करके हमने अपने केस में बिल्ड करना है। तो गाइस, आपने हमारी वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको आने वाली नई अपडेट्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो गाइस, हमने i5 के लिए ये मदरबोर्ड लिया है। इसमें 4 स्लॉट है और इसमें जो हार्ड है वो हार्ड की पोर्ट हम यहाँ पे 5 हार्ड की पोर्ट लगा सकते हैं, यानी कि इसमें 5 हार्ड लगा सकते हैं, 4 रैम्स लगा सकते हैं, ठीक है। ग्राफिक कार्ड लगा सकते हैं इसके अंदर। और ये जो सा मदरबोर्ड है, इसका मॉडल है Asus Q170M, ठीक है। और ये देखिए यहाँ पे इसका मॉडल लिखा नजर आएगा, ठीक है। तो ये हमने लिया है एक मदरबोर्ड, ठीक है। और साथ में ये हमारे पास ये प्रोसेसर है i5 6th जनरेशन 6500 मॉडल है, आपको नजर आ रहा होगा इसमें। तो ये हमारा प्रोसेसर है और हम इसमें यूज करने वाले हैं SSD हार्ड 500 जीबी की हम SSD हार्ड यूज करने वाले हैं। तो इसकी स्पीड जो है वो 6.0 है। हमने 2 रैम्स यूज करनी है 8 जीबी की, टोटल 16 जीबी इसमें रैम है। और इसमें हमने एक सप्लाई जो कि 700 वाट की सप्लाई हम यूज करेंगे इसमें। तो गाइज, ये सारी चीजें मैंने परचेज की हैं। इस केस में इसको बिल्ड करना है। तो गाइज, आपने हमारी वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है ताकि आपको समझ लग जाए कैसे ये बिल्ड करते हैं, इसके जो प्लग इन है वो कैसे इसको ऐड करते हैं।
तो गाइस जैसा कि आपने देखा कि मैंने सारा पीसी जो बिल्ड कर चुका हूं, तो अब हम इसको ऑन करेंगे। तो गाइस जो आपने अपनी एडिटिंग के लिए पीसी बनाना है या आपने होम यूज के लिए जो पीसी बनाना है या गेमिंग के लिए जो पीसी बनाना है, तो गाइस आप कमेंट करके पूछ सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर भी होगा, आप मुझे व्हाट्सएप पे भी मैसेज कर सकते हैं। अगर तो गाइस आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाली न्यू वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहें। और अगर आपको वीडियो ये अच्छी लगी है तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दें और कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसी बनी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।